खेलियो मैं वन गेट बी गेट सी गेट सी प्लस गेट सी मेरा B7 to explore the interesting Okay, now please find the series with about क्या हुआ?
उनके बैठ जाते हैं गाइस चाय वही मॉन्स्टर है डिफरेंट वो में पीछे पड़ गया था हमारे ऑक्सीजन मास्क पहन चुके हैं क्योंकि ऑक्सीजन लूज हो चुका था। जिस ऑक्सीजन मास्क नहीं पहना मर चुका है। दिस मास्क will keep you safe until we stabilize the oxygen levels. ओके वैसे है तो नॉर्मल मास्क है। नॉर्मल मास्क 10 11 9 8 7 7 ये रहा। वेट नो ये क्या हुआ? Yo, what the hell has been happening? Oh, I don't know what is this. Look like a bomb. Oh no, it look like a bomb. Where is bomb? चतला what her name? उसका नाम क्या है? उसके ऊपर बॉम्ब लगा दिया भूत ने। वही मैं इसके पास हूँ। Let's find something sharp to cut it. उनको क्यों नहीं बुला रहे भाई? ये रहा कटो। आई फाउंड अ पेयर ऑफ सीजर। फट गया ना। मैं ऊपर खड़ी रहूँगी। स्नेक आ जाएगा। स्नेक आ गया था भैया। मैं कत्ल हो जाएगा। ओके रेड केबल कट कर रहा है वो। क्या हो? We have not heard of a crew in a while. We should look for them and check if everything is okay. क्रियो कहाँ गए हैं भाई? क्रियो को ढूंढना पड़ेगा। क्रियो कहाँ है? क्रियो के पास चलते हैं। सीधा चलते हैं। क्रियो शायद पायलट के कमरे में होंगे। तो पायलट के कमरे में नहीं जाना भाई। एक मिनट ये क्या हुआ? हाँ पायलट के कमरे में नहीं होंगे। ओके इस बंदे का गेम का नेट ख़राब हो चुका है। थिंक ये मरेगा ही अब। इसका नेट देखते अगर अपना नेट ख़राब हो गया है। कैप्टन का कमरे के अंदर जाते यूँ छुप करके देख सकते हैं। कैप्टन बैठा होगा। We have not heard of the crew in a while. We should look for them. Check if everything is okay. अरे क्रियो को ढूंढना है। क्रियो कहाँ है? I found them. Where?
ये रहे, ये तो मर चुके हैं। एक्सक्यूज मी, हे, कैप्टन के पास जाना पड़ेगा, कैप्टन को जाके बताना पड़ेगा भाई क्रू मर चुके हैं, क्रूमेट्स। तो भाई अब आगे क्या करना है? ये तो बंदे ही का नेट ही ख़राब हो चुका है, लॉक्ड। चलो 1 मिनट, कुछ हुआ है, कुछ हुआ, ऊपर चढ़ जाओ। हैपनिंग इनसाइड कैप्टन, लेट्स सी व्हाट हैपन वाज एक्ट। वो सारे उधर जाने के, यहाँ पे कुछ होने वाला है, कुछ कुछ होने वाला है, एवरीथिंग कुछ तो होने वाला है भाई, कोई खतरनाक होने वाला है सीन। दिस माइट बी एबल टू ओपन, हरी दे द कोड। ओके, क्या था कोड? कोड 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 4435। मैं भूल गई थी और चलो कोई ना। वी हैव टू राइट 4435। गेट लॉस्ट। हे मैन, कैप्टन को, कैप्टन को भी प्ले फॉर व्हाट यू हैव डन। ये बंदे का तो नट्टी बराबर पागल हो गई है। यू आर हेयर ऑन एक्सीडेंट बट यू आर नॉट। आई बॉट यू हेयर, ऑल ऑफ यू। हाँ, ऑक्सीजन, मेरा ऑक्सीजन मास्क क्यों लगा हुआ है? तुम लोगों का ऑक्सीजन मास्क चढ़ चुका है, मेरा क्यों लगा हुआ है? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। इट इज़ एंड नाउ टाइम टू डाई। व्हाट? कि मजाक है वही, हम नहीं मिलने चाह रहे, हम लोग सी यू इन आफ्टर लाइफ। इसका क्या मतलब है भाई? आज एस्केप करना, मुझे इस प्लेन से निकलना है। द कैप्टन इज अनकॉन्शियस। क्या करें, क्या करें? कोई बटन है यहाँ पे? कोई द प्लेन इज फॉलिंग, व्हाट आर वी गोइंग टू डू? क्या, मुझे नहीं पता भाई क्या करना है। एक काम करते हैं, दबाते हैं बटन्स को। वी नीड टू फाइंड ऑटो पायलट, ऑटो पायलट, ऑटो पायलट। आई थिंक इधर होता है ऑटो पायलट। क्लिक एवरीथिंग एंड फाइंड दैट बिफोर वी डाई। नो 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 नो। अरे कौन सा बटन है? मुझे नहीं पता। ओके, मैंने ढूंढा है, मैंने ढूंढा है, मैंने बचाया सबको, मैंने बचाया, मैंने बचाया भाई। दैट वाज हिलेरियस। देखिए प्लेन कितना बड़ा है, वो वाला प्लेन। ये प्लेन है, ये घर है भाई, ये प्लेन तो नहीं लग रहा, मुझे तो घर ही लग रहा है। नीचे देखना है, नीचे कोई है? कुछ भी नहीं है, सिर्फ आसमान में है। Now we all need to do is emergency phone so we can call for help. ठीक है भाई, चलो हेल्प के लिए बुलाना होगा किसी न किसी को। ओके, ये रहा, कॉल कर दी। हेल्थ मेरी हाफ है, तेजी होती तो हेलो, वी नीड हेल्प, आवर कैप्टन इज अनकॉन्शियस। डोंट वरी। एक मिनट, क्यों ये तो, एक मिनट, ये तो मर नहीं चुके हैं? 1 मिनट। ओके, ऑटो पायलट मोड इज ऑन। Okay, we were tracked your location and we are taking control. Okay, but क्रियो जी जल्दी आ जाए। 1 मिनट, बाहर नहीं जा पड़ेगा। There is one last task I have for you. इसका मतलब वहाँ पे कुछ हो गया, कैप्टन को कुछ हुआ है, कैप्टन को कुछ हुआ है। मैं बैठूंगी, मैं बैठूंगी, मैंने बैठना है, मैं चलाऊंगी प्लेन, मैं चलाऊंगी, मैंने चलाना है।
इतनी अजीब है, क्यों बैठी है? मुझे बैठना दे। गिराएगी, पक्का गिराएगी हमें। ओके एवरीवन, दिस क्यों लिया तूने? तूने लिया क्यों? देखा, मुझे पता था इसने। ओए, ये कहाँ से आ गया? मैं बाहर जाना चाहती। तेरी तो इधर आ। सब पढ़नी चाहिए। ऑलरेडी बीन रिटन। तू कहाँ से आया? चल, लास्ट टाइम I love it talk. Test displayed and we will rule and the world for no, it's to be done. Oh, this time you trusted. I love it talk. Too bad we have to see. Now take us home. I love it talk. वो तो डर गई। What? ये क्या हुआ? ये एंडिंग थी। एंडिंग ओ व्हाट? यही मैं सोच रही हूँ, विक्ट्री या हाँ? What has been going on? एक मिनट गाइस। ओके, वो भी हमने स्केप कर लिया। ये हमने स्केप कर लिया भाई साहब। तो भाई एरोप्लेन 1 का भी स्केप हो चुका है, एरोप्लेन 2 भी स्केप कर चुके हैं हम लोग, और अब एरोप्लेन 3 की बारी है। तो गाइस, चैनल को जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब कर देना। इस वीडियो पर मैंने टारगेट रखती हूँ 200 लाइक्स करवा दो यार, 200 लाइक्स करवा देना प्लीज़। आज के लिए इतना ही। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। तब तक टेक केयर एंड बाय बाय।